चांद कितना तन्हा है। पिंजरे का साया भी कैद है, लिबास का साया मैं खोती जा रही हूँ। मेरे हाथ दूसरों में बसे रहते हैं, मिट्टी अकेली हो गई है। अकेला दरिया समुंदर क्यों गया, फैसला कितना तन्हा है। रूठ रूठ जाती हूँ मरने वालों से, जाग उठती आग में गूंज रही हूँ, पत्थर में डूब चली हूँ। मिट्टी में कौन सा पेड़ उगेगा, मेरे दुखों का नाम बच्चा है। मेरे हाथों में टूटे खिलौने हैं और मेरी आंखों में आंसू हैं। बेशुमार जिस्म मुझसे आंखें मांग रहे हैं, मैं कहां से अपनी इब्तिदा करूं। आसमानों की उम्र मेरी उम्र से छोटी है, परवाज जमीन नहीं रखती, हार किसी की आवाज है। मेरे झूठ सह लेना, जंगल से परिंदों को आजाद कर दे, चिराग को आग चखती है। मैं जाग की मुंडेर पर कपड़े सुखाती हूँ, मेरे फासले में आँख है, मेरे लिबास में दुख है। मैं आग का लिबास पहनने वाली अपनी छांव का नाम क्या बताऊं। मैं तमाम रातों के चांद तुम्हें देती हूँ। औरत और नमक, इज्जत की बहुत सी किस्में हैं, इज्जत की बहुत सी किस्में हैं। घूंघट, थप्पड़, गंदू, इज्जत के ताबूत में कैद की नेखें ठोकी गई हैं। घर से लेकर फुटपाथ तक हमारा नहीं, इज्जत हमारे गुजारे की बात है। इज्जत के नेजे से हम दागा जाता है, इज्जत की कनी हमारी जबान से शुरू होती है। कोई रात हमारा नमक चख ले तो एक जिंदगी हमें बेजायका रोटी कहा जाता है। ये एक ऐसा बाजार है कि रंग साज ही फिक्र पड़ा है। खला की हथेली पे पतंगे मर रही हैं, मैं कैद में बच्चे जनती हूँ। जायज औलाद के लिए जमीन खिलंडरी होना चाहिए। तुम डर में बच्चे जनती हो, इसलिए आज तुम्हारी कोई नस्ल नहीं। तुम जिस्म के एक बंद से पुकारी जाती हो, तुम्हारी हैसियत में तो चाल रख दी गई है, एक खूबसूरत चाल। छोटी मुस्कुराहट तुम्हारे लबों पे तराश दी गई है। तुम सदियों से नहीं रोई, क्या माँ ऐसी होती है। तुम्हारे बच्चे फीके क्यों पड़े हैं, तुम किसी कुंभे की माँ हो, रेप की या कैद की, बटे हुए जिस्म की, क्या ईंटों में चुनी हुई बेटियों की। बाजारों में तुम्हारी बेटियां अपने लहू से भूख भूखती हैं और अपना गोश्त खाती हैं। ये तुम्हारी कौन सी आंखें हैं, ये तुम्हारे घर की दीवार की कौन सी चिनाई है। तुमने मेरी हंसी में तारुफ रखा,
और अपने बेटे का नाम सिक्काए राजुल वक्त। आज तुम्हारी बेटी अपनी बेटियों से कहती है, मैं अपनी बेटी की जबान दागूंगी। लहू थूकती औरत घात नहीं, चूड़ियों की चोर नहीं, मैदान मेरा हौसला है, अंगारा मेरी ख्वाहिश। हम सर पे कफन बांधकर पैदा हुए हैं, कोई अंगूठी पहनकर नहीं जिसे तुम चोरी कर लोगे। चांद का कर अ मॉर्टेज ऑफ द मून। हमारे आंसुओं की आंखें बनाई गई, हमने अपने अपने तलातों से रस्सा कशी की और अपना अपना बैंड हुए। सितारों की पुकार आसमान से ज्यादा जमीन सुनती है। मैंने मौत के बाल खोले और झूठ पे दराज हुई। नींद आंखों से कंचे खेलती रही, शाम दोगले रंग सहती रही। आसमां में मेरा चांद कर्ज है, मैं मौत के हाथ में एक चराग हूँ। जन्म के पहिए पर मौत की रथ देख रही, जमीनों में मेरा इंसान दफन है। सजदों से सर उठा लो, मौत मेरी गोद में एक बच्चा छोड़ दे। रंग चोर शाम हो रही है, शाम हो रही है और उसने हमारे चेहरे चोरी करने शुरू कर दिए। तुम छोटे चोर हो, मैं छोटा चोर नहीं। समुंदर में उतरा तो समुंदर ने मेरे कपड़ों का कोई रंग ना चुराया। हाँ, थोड़े से मेरे आंसू सांस उसने ज़रूर चोरी कर लिए थे। मालूम होता है ये भी चोर है। तुमने कभी मिट्टी में गोता लगाया है? मिट्टी चोरी करना बड़ा मुश्किल काम है। अगर मैंने मिट्टी में गोता लगाया तो वो मेरे सारे सांस चोरी कर लेगा।
तो फिर ये बंदा चोर चोर नहीं रहेगा। रास्ते में तो कई राहें रंगी हुई हैं और अनदिखे ने बस जगह एक ही रंग रंगा हुआ है। तुम गारों के रंग चोरी कर सकते हो, सच पूछो तो सबसे बड़ा रंग चोर सूरज है। रंग तक पहुंचते पहुंचते या तुम्हें कई रंग दिख जाएंगे। कभी हवा को भी शीशा कहते हैं। देख, हवा तेरे कपड़े भी पकड़ रही है और मेरे भी। कहीं ये भी तो चोर नहीं? तुम चोरी करने निकले हो कि रंग होए? देखो, समुद्र जब पत्थर की सतह पर आता है तो सफ़ेद हो जाता है, और हवा जब पेड़ों पे चढ़ नाचती है तो हरी हो जाती है। आदमी जब रोता है अपने आंसुओं में डूब जाता है, और उस वक्त तुम आदमी का कोई रंग चोरी नहीं कर सकते। बताओ, आसमां का रंग ज़मीन पे कैसे उतरा? तुम्हें इतनी बारीकियाँ बता दूँ तो खुद चोरी हो जाऊँ? चोरी करो पहले इस पत्थर का रंग भी। इसको जितना तोड़ता हूँ एक ही रंग की आवाज़ देते हैं ये पत्थर, और रंग चूर्रे चूर्रे हो जाते हैं। पानी भी अपना रंग नहीं निकाल रहा, कहीं ये भी रोता हुआ आदमी तो नहीं? टूटे फूल की गुफ्तगू भी खंजर हो गई है। जो फूल शाम में तोड़े थे उन्हें रात के अंधेरों ने काला कर दिया है। आहिस्ता आहिस्ता चलो, हमारी आहट पाकर कोई रंग छुप ना जाए। ये आग बुझ नहीं सकती, आग बुझ गई तो तुम चोर नहीं रहोगे। अंधेरे रोशनियां चोरी करते हैं, ये खुद चोर होते हैं। मैंने चोरी ना की तो मेरा घर बेअंगारे रह जाएगा, मेरी रोटी का रंग सफ़ेद पड़ जाएगा, मेरी भूख रंग रंग पुकारेगी, मुझे टूटे फूलों के पास ले जाएगी, और फूल जानते हैं कि मैं चोर हूँ। जब आंखों की खिचड़ी चोरी हो जाती हैं, इंसान ऐसे ही रंग चोरियाँ करने निकल खड़ा होता है। मैंने समुंदर का रंग चुराया था तो फर्श बनाया था, आँखों के रंग चुराए थे तो दीवारें बनाई थी, सूरज का रंग चुराया था तो छांव बनाई थी, भूख का रंग चुराया था तो चूल्हा बनाया था, चुगली का रंग चुराया था तो कपड़े सिलवाए थे, और जब आग का रंग चोरी किया तो मेरी रोटी कच्ची रह गई। पत्थर खामोश हो जाते हैं और दिए की लौ खला को फिर से जलाना शुरू कर देगी।